हेलो एवरीवन माई सेल्फ बलराम टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर लेट्स डिस्कस क्लास टेन इकोनॉमिक्स फर्स्ट चैप्टर चैप्टर नेम इज डेवलपमेंट क्वेश्चन इज लिस्ट ए फ्यू एग्जाम्पल ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन दैट यू मे हैव ऑब्जर्व अराउंड यू ओके तो इस क्वेश्चन को पहले हम समझ लेते हैं क्वेश्चन का मीनिंग uh, अगर करते हैं जो आप अपना आसपास में जो पर्यावरण का खरण देखते हैं उसका एक सूची बनाएं ठीक है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का अगर लिस्ट बनाना है तो हमें क्या क्या डिस्कस करना होगा जैसे कि डिफॉरेस्टेशन अर्बनाइजेशन यस शहरीकरण यानी कि शहर का विकास होना ओके इंडस्ट्रियलाइजेशन कल कारखाना का विकास होना ठीक है इंडस्ट्रियलाइजेशन ये सब इन्वायरमेंटल uh, डिग्रेडेशन का एग्जाम्पल है पॉल्यूशन लैंड पॉल्यूशन एयर पॉल्यूशन नॉइज पॉल्यूशन एट्सेट्रा ओके ग्लोबल वार्मिंग ओजोन होल डिप्लेशन एंड ग्लोबल वार्मिंग ओके यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड एट्सेट्रा ओके थ्रोइंग वेस्ट इन द रिवर बर्निंग ऑफ फोसिल फ्यूल्स लाइक कोल कोल पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एट्सेट्रा ओके तो ये सब था एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का एग्जाम्पल तो इसका एक लिस्ट बनाना है यानी कि एक सूची बनाना है तो कैसे आपको लिखना है मैं आपको बता देता हूँ आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं तो क्वेश्चन को एक बार और रिपीट कर रहा हूँ लिस्ट इफ यू एग्जाम्पल ऑफ एन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन दैट यू मे हैव ऑब्जर्व अराउंड यू ओके आंसर few examples of environmental degradation that we have observed around us these are deforestation soil erosion urbanization industrialization uses of chemical fertilizers pesticides and insecticides falling levels of groundwater depletion of ozone layer and global warming एक्सट्रीम एयर पॉल्यूशन वाटर पोल्यूशन नॉइज पॉल्यूशन एट्सेट्रा थ्रोइंग वेस्ट इन रिवर बार्निंग ऑफ फोसिल फ्यूल्स एट्सेट्रा ओके तो इस तरीके से आपको एक लिस्ट बनाना है तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक्स फर्स्ट चैप्टर से ठीक है तो आशा करता हूँ आप इस क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखना है समझ गए होंगे आई थिंक यू हैव गॉट योर आंसर इफ यू हैव एनी क्वेरीज प्लीज राइट इट इन द कॉमेंट सेक्शन don't forget to like share and subscribe my channel we will meet in the new video with the new content thanks for watching have a nice day